ये डेल का लैपटॉप है N5010। इसमें प्लग इन नो चार्जिंग की कॉमन प्रॉब्लम रहती है। इसके अंदर ये बैटर कार्ड रहता है, इसको हम आपको रिपेयर करना बता देंगे। आपको रिप्लेसमेंट नहीं करना पड़ेगा। पहले एक यहाँ पर एक जम्पर लगाइए रिमूव करके, मॉसफेट रिमूव करके। ये जम्पर का आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ से एक रेजिस्टेंस ओपन करके यहाँ पर भी आप डायरेक्ट जम्पर कर दीजिए। आपको वीडियो अच्छी लगे तो और सॉल्यूशन के लिए हमें बताइए। अगर लैपटॉप में कोई भी सॉल्यूशन हो बिल्कुल आप हमें बताइए। थैंक यू।